तो गाइस आज का दिन बहुत ज़्यादा सैड है क्योंकि गाइस आज जो हमारा नया मुर्गा आया था वो जाने वाला है। ये देखिए मुर्गी को बुला रहे हैं यहाँ बाहर खाना खाने के लिए। इसमें हमने सारी मुर्गियों को खोल दिया ताकि इससे मिलने मुर्गे से, और फिर हमने आखिर में अपने मुर्गे को भी खोल दिया ताकि वो भी आके इस मुर्गे से मिल ले, लेकिन वो मिलने की वजह से मुर्गे से लड़ रहा था। तो गाइस आज हमारा मुर्गा जाने वाला। तो गाइस अगर आप जानना चाहते हैं कि हमारा मुर्गा क्यों जा रहा है तो आप नीचे क्लिक करके हमारी फुल वीडियो देख सकते हैं। हमारी फुल वीडियो अपलोड है।